ये देखिए दोस्तों, ये डेयरी फार्म, ये बहुत ही अच्छा बिजनेस है, आप भी कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पर ये छाटी छाटने वाला मशीन है, जो उससे छाटी छाटा जाता है। और वहाँ पर दूध को ठंडा रखने वाला मशीन है। ये मैं आपको दिखाता हूँ, बगल में एक पोखरा है जहाँ पर मछली पालन हुआ है, उधर दिखाते हैं आपको हम। ये देखिए, ये पोखरा है, इसमें मछली पालन हुआ है। अगर दोस्तों आप गाँव माता से प्यार करते हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब दबा के ठोक दीजिए।